अरे सिलेंसर का काम हो गया रेडी अपना। सिलेंसर का काम हो गया रेडी अपना। देखो भाई पंपिये था देता रड़वा यार। बस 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 पहले इसको कर लेते हैं टेस्टिंग, उसके बाद फिर इसको चेक करके एकदम तब इसको फुल एकदम पक्का करवाएंगे। पहले एक बार चेक कर लेते हैं। चलो भाई। अभी यार लुक नहीं मजा आ रहा, ये इधर तिरछा ज़्यादा हो रहा है ना भाई, और इसको इसे सीधा करवाते इतना इतना। हाँ हाँ बस ये पर है एकदम क्लियर का ही लगता है। हाँ अभी सही है भाई, ये लुक निकल के आ रही है एकदम खतरनाक। आप सब देख सकते हो क्या ही सीन होगा एक बार जब आएगा सिस्टम। पूरा सिस्टम हैंग कर देंगे। इसको अब खोलते हैं दोबारा, फिर लेके चलते हैं वहाँ पे टाका मरा के, फिर एक बार टेस्टिंग करके उसके बाद पक्का नट करवाते हैं। अपने मिस्त्री लोग हमसे परेशान हो जाते हैं, बोलते हैं यार तुम लोग को काम एकदम A1 चाहिए, टाइम चाहे जितना लग जाए। भाई रुको यार, खुल नहीं रहा, थामो बीच से, इधर उधर मत घुमाओ। काम हो गया अपना सिलेंसर का। आहा, ये देखो जाए का साफ करे चलते जा लग गया। तो चलो इसमें एक बार मिस्त्री ने निशान मार दिया है। ले भैया कहाँ निशान मारे यहाँ पर। इसको एक बार कटिंग करना पड़ेगी। ये वाला तो सही है, इसमें टेंशन नहीं है। इसको तो कहीं भी ऐड कर सकते थे अपन। कटिंग हो गई भाई, दोबारा टांका करवाते हैं। टांका करवा के फिर एक बार देखते हैं नंबर। आप भाई सिलेंसर अच्छा लगा। सिलेंसर सटीक है, एकदम सेट है। मिस्त्री खुला के अपने ट्रैक्टर को देखो कितने लोग देखने आए हैं, काम चालू है। सब लोग की नज़र यहाँ पे देखो। ये देखो छोटे छोटे बच्चे भी, ये देखो। ये भाई 2 करोड़ के मालिक हैं, कोई कह सकता है? ये बंदा हट जा, तू काटा जा मिस्त्री का, हट जा। मिस्त्री देखो, मिस्त्री के हिसाब से कटेगा। अभी अपना उधर देखो, सब लोग बहुत ध्यान से देख रहे हैं भाई। अभी लगने के बाद देखो क्या रिएक्शन। ये देखो, ये देखो, देख रहे हो, मजा आ गई। बहुत सोचना हो रहा है, फिर कट गई। ये देखो निकल रहा है इसमें। अरे वाह, देखा उना नहीं लगा था। नहीं का साफ कर दे, साफ कर, साफ कर दे। आज चौक करा। हाँ एक अंगूर हो लिया। हाँ जा जा भाई, देखो अभी लुक नहीं मजा
मज़ा आया। साफ कर जा हम इसे एकदम मस्त। दिन खराब रहे। इसका वाला धुआं देखो भाई लोग। हाँ वो गलत नहीं, दूसरा तो सुधरा देंगे। रेस दे रेस। देखो अपना ट्रैक्टर आ गया घर, पूरा एकदम रेडी हो चुका है। मैं कल अभी आज तो टाइम नहीं, कल एक अच्छा सा ट्रैक्टर टोचन टूना मतलब ट्रैक्टर टोचन करके वीडियो बनाएंगे। अभी तुम देखो कैसे आवाज़ कर रहे हैं। देखो ये देखो लड़के के चेहरे की मुस्कुराहट तो देखो, ना जा पाए पिछड़ा तो